वो क्या किसी का हमदर्द होगा, दर्द देना जिसकी फितरत है, रातों को तुम्हें याद करा करें, रातों को तुम्हें याद करा करें, फालतू कामों के लिए कहाँ इतनी फुर्सत है। 6 महीने झूठ, 5 साल आराम की जिंदगी गुजारें, 6 महीने झूठ, 5 साल आराम की जिंदगी गुजारें, हम नेता नहीं, हमारी कहाँ ऐसी किस्मत है। सिर पीटता हूँ तेरा ख्याल जब भी जहन में आता है, सिर पीटता हूँ तेरा ख्याल जब भी जहन में आता है, तुझसे तेरे नाम से मुझे इस कदर नफरत है। कुछ दिनों से तेरा प्यार हद से ज्यादा झलक रहा है, कुछ दिनों से तेरा प्यार हद से ज्यादा झलक रहा है, ये तेरा प्यार ही है या काम कराने के लिए कोई रिश्वत है। इज्जतें लुट जाती हैं सरेआम, आखिरी शेर है, इज्जतें लुट जाती हैं सरेआम जिंदा लाशों के बाजार में, इज्जतें लुट जाती हैं सरेआम जिंदा लाशों के बाजार में, वो किसी की बहन कहां, किसी को दखल अंदाजी की क्या जरूरत है। एक और गजल, मतलब है, तुम्हारी अदालतें हैं सारी हुकूमत तुम्हारी है, तुम्हारी अदालतें हैं सारी हुकूमत तुम्हारी है, अब तो हम सांस भी लें तो भी गलती हमारी है। मुझे देखकर लोग बड़ी नफरत से मुझ पे पत्थर फेंकने लगे, मुझे देखकर लोग बड़ी नफरत से मुझ पे पत्थर फेंकने लगे, गौर करा तो मालूम हुआ कि गली तुम्हारी है, गौर करा तो मालूम हुआ कि गली तुम्हारी है, उसके इंसाफ के तराजू में कोई ना कोई तो खराबी है, उसके इंसाफ के तराजू में कोई ना कोई तो खराबी है, वो बेवफाई करे तो मजबूरी, हम करें तो गद्दारी है। तुझे इश्क है हजारों से, मुझे नफरत भी सिर्फ तुझी से है, तुझे इश्क है हजारों से, मुझे नफरत भी सिर्फ तुझी से है, तेरी मोहब्बत में फरेब है, मेरी नफरत में भी ईमानदारी है। दोनों गले लगकर जुदा हुए पर चंदन की महक बुरके से लिपटी रही, गहराई समझना बात की, दोनों गले लगकर जुदा हुए पर चंदन की महक बुरके से लिपटी रही, मज़हबों का यह कानून कई मोहब्बतों का शिकारी है। एक कस्म पर वो सारे खंजर धारदार कर दिए जो मेरी ही पीठ में मारे जाने थे, एक कस्म पर वो सारे खंजर धारदार कर दिए जो मेरी ही पीठ में मारे जाने थे, मेरे अंदर जज्बात नाम की एक बहुत गंदी बीमारी है। और ये आखिरी शेर दिल्ली वालों के लिए, हमें जहन्नम की आग का क्या खौफ, हमें जहन्नम की आग का क्या खौफ, हम लोगों ने तो जिंदगी दिल्ली में गुजारी है। अच्छा, मेरा एक दोस्त है, वो हिंदू है, और उसे मोहब्बत हुई, और साले को मोहब्बत भी हुई तो मुसलमान लड़की से हुई, तो मेरे को आके बताता है कि भाई आज ऐसा हुआ, भाई वैसा हुआ, उसने ये टैक्स करा, मैंने ये टैक्स करा, फिर एक दिन आया कि दोनों की बात रुक गई, वो कहीं और स्टडी करने चलेगी, अब दोनों की बात। तो मैंने उसके जज्बातों को महसूस करा कि उसके लिए क्या फील करता है, तो मैंने उसी के ऊपर लिखा था, जो मैंने टाइटल भी दिया है इश्क मज़हब, उसके ऊपर है ये, एक मैंने स्टोरी को एक पोइट्री का रूप दिया है। कुछ दिनों पहले एक हादसा अजीब हुआ, कुछ दिनों पहले एक हादसा अजीब हुआ, एक तिलक वाले को एक हिजाब वाली से इश्क हुआ, कुछ दिनों पहले एक हादसा अजीब हुआ, एक तिलक वाले को एक हिजाब वाली से इश्क हुआ, इश्क की आग उस लड़की के दिल में भी लगी थी, इजहार इश्क करना चाहती थी वो भी, पर उसके पैरों में डर की बेड़ियां बंधी थी, वो दोनों एक दूसरे को देख लेते तो शर्म से लाल हो जाते, उनके हाले दिल अगर किसी को मालूम होते तो वो दोनों कत्लेआम हो जाते। धीरे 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 दोनों के मन में बेचैनियां बढ़ रही थी, पर कहीं ना कहीं बीच में मजहब की वो सरहद अड़ रही थी। फिर एक दिन दोनों तरफ से इजहार इश्क हुआ, उनकी इस हरकत का जिक्र गांव की हर गली में हुआ, दोनों के घरों के दरवाजे बेइज्जती खटखटाने लगी, उनके घर वालों को परेशानी ना थी पर लोगों की बात खाने लगी। ये बात सच है, हमारे घर वालों को कभी ऐसा परेशानी नहीं होती, लेकिन जो प्रॉब्लम होती है वो सोसाइटी होती है। तो उन दोनों के घर के दरवाजे बेइज्जती खटखटाने लगी, दोनों के घर वालों को कोई परेशानी ना थी पर लोगों की बात खाने लगी। फिर एक दिन दोनों की सासों को मुकम्मल आराम दिया गया, एक को जला दिया गया, एक को दफना दिया गया। फिर एक दिन दोनों की सासों को मुकम्मल आराम दिया गया, एक को जला दिया गया, एक को दफना दिया गया। फिर एक दफा मोहब्बत के बीच मजहब की दीवार खड़ी हो गई, फिर एक दफा
मोहब्बत के सामने नफरत की इमारतें बड़ी हो गई, लेकिन आज भी वो दो पाक रूह मिलते हुए देखी जाती हैं, और आज भी ऐसी कई अधूरी मोहब्बतें गांव की गलियों में लिखी जाती हैं। जाते जाते एक शेर, गुनाह गुनाह ये था कि हमारा कोई गुनाह नहीं था, गुनाह ये था कि हमारा कोई गुनाह नहीं था, मौके बहुत थे पर मैं शौके बर्बादी से रिहा नहीं था। गुनाह ये था कि हमारा कोई गुनाह नहीं था, मौके बहुत थे पर मैं शौके बर्बादी से रिहा नहीं था। अब्बू का गुस्सा देख उसने अपने जज्बातों का कत्ल कर दिया, वो हालातों से सौदा था, कोई निकाह नहीं।